चलो मोबाइल निकालो। भाई शहर कराची में रहते हैं और इतना एहतमाम करना पड़ता है बाइक पर ट्रैवल करने के लिए। देख रहे हैं पूरा, चलो हेलमेट तो है ही ज़रूरी बाइक पर ट्रैवल करने के लिए, सेफ्टी कंसर्न है, वो भी डैमेज ना हो, खुदा न खासा है कोई एक्सीडेंट होता है। लेकिन ये देखिए पूरा कवर करना पड़ता है, ये पूरा ये कवर्ड है, हेड से भी कवर्ड है। मसला ये है कि कराची शहर में एयर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह है, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं हवा में, तो गाड़ियों का अलग पोल्यूशन है। वो अगर आपके अंदर चला जाए तो वो आपके अंदर के सिस्टम को तबाह कर देता है। अब उससे बचने के लिए कितना एहतमाम करना पड़ता है। कहते हैं ना कराची में रहना भी, इस शहर में रहना भी एक स्किल है, अपने सीवी में ऐड करना चाहिए। तो बस क्या कर सकते हैं, मजबूरी है।